हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूँ सबका मनपसंद झूलन झूला। पहले मेरे ऊपर बैठ के सभी लोग आराम करते थे, लेकिन ये सामने वाला झूला आकर मेरे ऊपर कोई बैठता भी नहीं है। अरे कोई तो आ जाओ, मेरे इस कोमल सी झूले में बैठ के थोड़ा आराम कर लो। हाँ हाँ, कोई आ रहा है, लगता है यह लड़की मेरे सीट पे बैठेगी। बाप रे बाप, बहुत दिनों बाद एक लड़की आया है। चलो इसको बहुत ही आराम से झूलन झुलाता हूँ, लेकिन साथ में गाना भी तो होना चाहिए ताकि इस लड़की को और भी अच्छा लगे। पंछी बनूं और तभी नो मस्त गगन में। अरे दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना प्लीज, आप लोग भूल जाते हो। लगता है इस लड़की को बहुत ही मजा आ रहा है। बाप रे बाप, मुझे भी मजा आ रहा है। अरे ये क्या हुआ? अरे लड़की वापस आ जा, मुझे छोड़ के मत जा। अरे कहाँ जा रहे हो लड़की? आज मैं फिर से अकेला हो गया, मुझे कोई नहीं प्यार करता।